सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग। आज हम करने वाले हैं HP Pavilion गेमिंग लैपटॉप पे 8GB रैम इंस्टॉलेशन। मेरे पास HP Pavilion गेमिंग लैपटॉप Ryzen 5 6500H का लैपटॉप है 8GB रैम वाला। तो चलिए शुरू करते हैं। आप ये ध्यान रखेंगे कि ये हाथ से बिल्कुल भी नहीं खुलना है। कोई ऐसी तरह कोई कार्ड या फिर कोई भी ऐसा चीज से आपको खोलना है, इससे लॉक टूट सकता है। तो लैपटॉप खुल गया है गाइस। देखिए यहाँ पर बहुत सारा सील आपको दिखेगा। यहाँ पर आपको कोई भी छेड़खानी नहीं करना है, कोई भी छेड़खानी नहीं करना, नहीं तो ये वारंटी के अंदर नहीं आएगा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो चलिए रैम को इंस्टॉल करते हैं। ये जो काला पट्टी है, इसके नीचे ही हमको रैम इंस्टॉल करना है। ये मेरा पहले से ही लगा हुआ है 8GB का। और एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, जो रैम आप इंस्टॉल करना चाहते हो वो सेम मेगाहर्ट्ज़ का हो। ये मेरा 32 मेगाहर्ट्ज़ का रैम है, तो मुझे भी 32 मेगाहर्ट्ज़ का ही रैम लगाना पड़ेगा, नहीं तो डुअल चैनल अच्छे से काम नहीं करेगा। ठीक है, ये आपको ज़रूर ध्यान में रखना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक गैप है, तो
यहाँ पर भी इस रैम पे भी एक गैप है, तो इसको मिला के लगाना होगा। देखिए ऐसे आपको हल्का सा पुश करना पड़ेगा। देखिए इंस्टॉल हो गया। आपको हल्का सा पुश करने से ये इंस्टॉल हो जाएगा। मेरा रैम इंस्टॉल हो गया। मेरा रैम इंस्टॉल हो गया। अब देखते हैं कैसे काम करता है। और एक चीज़, रैम लगाने से पहले मेक श्योर आपका लैपटॉप ऑफ होना चाहिए, ठीक है, ऑन नहीं होना चाहिए। ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब धीरे से इसको मैं लगा देता हूँ। सो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा पहले 8 GB रैम था, अभी 15.3 GB दिखा रहा है। ये देखो गाइस यहाँ पर 16 GB टोटल दिखा रहा है। इसमें से अब मुझे 15.3 GB मिला है, अभी 15.3 GB मिला है। यहाँ पर शो कर रहा है 35% यूज्ड हुआ है अभी तक। और यहाँ पर दिखा रहा है, देखो 10 GB अवेलेबल है। और इसमें दो स्लॉट था, 2 का 2 ही बुक हो चुकी है। यहाँ पर देखिए स्लॉट 1 में 8 GB, स्लॉट 2 में 8 GB, दोनों ही 32 मेगाहर्ट्ज़ का है। तो आप देख सकते हैं। तो मेरा रैम इंस्टॉल हो गया है अभी।